नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है दादेव इंडिया यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे कि दादेव हनी कब्ज, पुराने नज़ले और खांसी की समस्या के लिए कितना लाभप्रद है। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत आभार कि आपने इतने कम समय में हमें इतना प्यार दिया और हमारी जानकारी को सराहा। दोस्तों, जैसा कि हम आपको हमारे हर वीडियो में सिर्फ दादेव हनी ही यूज करने के लिए कहते हैं, हम ऐसा क्यों कहते हैं और क्यों आपको सिर्फ दादेव हनी ही इस्तेमाल करना चाहिए, ये जानने के लिए आप हमारा सबसे पहले वाला वीडियो जरूर देखें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने से पहले आप हमारा पहला वाला वीडियो जरूर देखें। और आपके मन में किसी भी तरह का सवाल हो दादेव हनी को लेकर, या फिर आप और अधिक जानकारी चाहते हो दादेव हनी के बारे में, इसकी शुद्धता के बारे में, तो आप हमें अपना सवाल मेल कीजिए। हमारी मेल आईडी है customercare@dadevhoney.com। हमारी टीम के सदस्य आपकी हर शंका का समाधान करेंगे। दोस्तों, पुरुषों और महिलाओं में कब्ज की समस्या भी एक बहुत बड़ी समस्या है, जिसके लिए आमतौर पर आप दवाइयों और चूरन का इस्तेमाल करते हैं। इन दवाइयों और चूरन का हमारे शरीर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस गंभीर बीमारी को भी महज शहद के सेवन मात्र से ठीक किया जा सकता है। दादेव हनी के सेवन से आप किस प्रकार इस गंभीर समस्या का समाधान कर सकते हैं, आइए जानते हैं। नंबर 1, कब्ज की समस्या। दोस्तों, सबसे पहले तो अगर कब्ज की समस्या है तो जितना हो सके अपना भोजन सादा रखें। जितनी भूख है उससे थोड़ा कम खाएं। मसलन आपको अगर 4 रोटी की भूख है तो आप 3 ही खाएं। सुबह में जब आप उठें तो खाली पेट 1 गिलास गुनगुना पानी लें। इसमें 1 चम्मच दादेव हनी मिलाएं। ध्यान रखिएगा कि पानी ज्यादा गर्म ना हो और इसे कभी भी एक साथ पूरा ना पिएं, बल्कि इसे आराम से एक जगह बैठकर धीरे धीरे घूंट घूंट करके पिएं। एक बार सुबह पानी पीने के बाद आप दिन में 3 से 4 बार इसे जरूर पिएं, पर ध्यान रखिए कि कभी भी खाना खाने के तुरंत बाद और तुरंत पहले पानी ना पिएं। इसमें कम से कम 1 घंटे का अंतराल जरूर रखें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपको आश्चर्यजनक रूप से लाभ मिलेगा। नंबर 2, पुराने नज़ले और खांसी की समस्या। दोस्तों, अगर आप पुराने नज़ले या खांसी की समस्या से परेशान हैं तो एक मीडियम साइज का लहसुन का गट्ठा लें। इसकी कलियां छीलकर धीमी आंच पर अच्छे से भून लें। जब ये भुन जाए और इस तरह का काला हो जाए तो इसे आंच से उतार लें और ठंडा होने दें, और फिर इसे कूट लें और लहसुन का पाउडर बना लें। अब तकरीबन 100 ग्राम दादेव हनी लें और उसमें लहसुन का बना पाउडर मिलाकर पेस्ट बना लें और कांच की बोतल में भर लें। जो बुजुर्ग, युवा या महिलाएं खांसी और जुकाम से ज्यादा परेशान हैं, वो 1 टीस्पून सुबह, 1 टीस्पून शाम को लें और ऊपर से गुनगुना पानी पिएं। ऐसा करने से पुराने नज़ले और खांसी की समस्या में आपको कुछ ही दिनों में लाभ दिखने लगेगा। लेकिन दोस्तों, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात मैं फिर से दोहराता हूं कि सब फायदों को पाने के लिए शहद का शुद्ध होना अति आवश्यक है। दोस्तों, अगर आप गांव में रहते हैं तो अपने किसी नजदीकी मधुमक्खी फार्म से सीधे रॉ हनी लेकर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप शहर में रह रहे हैं तो फिर आप निश्चिंत होकर दादेव हनी का ही सेवन करें और अपने देश के सबसे शुद्ध शहद के सेवन का अनुभव हमसे जरूर शेयर करें। दादेव हनी आप फ्लिपकार्ट से भी खरीद सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो साथियों, आप सब दादेव हनी का खुद भी इस्तेमाल करें और अपने करीबियों को भी इसकी सलाह दें। शहद से जुड़ी और भी तमाम तरह की जानकारी के लिए दोस्तों सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल
और शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, ताकि हिंदुस्तान का हर एक इंसान शहद का लाभ उठा सके, उसके फायदे समझ सके। हर हिंदुस्तानी स्वस्थ रहे, यही हम ईश्वर से कामना करते हैं। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए जो आपने अपना कीमती समय दिया है, उसके लिए हम और हमारी पूरी टीम आपकी आभारी है। आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।